बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल शफीक मेडिसिन इन्फो में आपको वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में एक नहायत ही अहम कफ सिरप पर आपसे बात करूंगा, जो कि खांसी में बहुत ही बेहतरीन है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस सिरप का नाम है हिस्टामोल डी। जी हाँ, हिस्टामोल डी बहुत ही मुफीद इफेक्टिव कफ सिरप है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इस सिरप के बारे में बात करूं, इसकी फार्मूलेशन और इस्तेमालात के मतलब बात करूं, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेडिसिन से मुतल्लक अहम और मुफीद मालूमात आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि खांसी का प्रॉब्लम बहुत तकलीफदेह है और इसमें मुब्तला मरीज़ के पूरे पेट में खांसने की वजह से खिंचाव हो जाता है और अक्सर तो मुसलसल खांसते खांसते पसलियों और सीने में दर्द की शिकायत भी करते हैं और खांसी करते हुए मरीज़ का सांस भी फूलना शुरू हो जाता है, जिससे सांस लेने में भी दिक्कत महसूस होती है। दोस्तों, आप जानते हैं कि खांसी की मुख्तलिफ वजूहात, मुख्तलिफ अनासर और मुख्तलिफ अलामात होती हैं। किसी को बदलते मौसम के साथ खुशक खांसी, तो किसी को चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से बलगमी खांसी का सामना करना पड़ता है। बलगमी खांसी का सामना और या नज़ला ज़ुकाम फ्लू की वजह से खांसी हो जाती है। हिस्टामोल डी असल में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन कंपाउंड फार्मूला है। फ्रेंड्स, ये नज़ला ज़ुकाम फ्लू की वजह से खांसी को दूर करने के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन का इस्तेमाल किया जाता है। मेडिकल से रिलेटेड लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन का इस्तेमाल मुख्तलिफ अक़साम के अमराज़ में किस कदर इफ़ेक्टिव है और इसके इस्तेमाल से मुख्तलिफ डिजीज़ पर कैसे काबू पाया जाता है और ये मुख्तलिफ बीमारियों की रोकथाम, जैसे मौसमियाती तब्दीलियों से एलर्जिक प्रॉब्लम, नाक से बार बार पानी का बहना वगैरह के लिए कितनी मौसर होती है। अब मैं आपको इसकी कंपोजिशन से मुतल्लक आगाह करता हूँ कि इसमें क्या फार्मूलेशन है। तो इसमें क्लोरफिनरामीन मालिट 5 मिलीग्राम शामिल है और दूसरे नंबर पर इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम और नंबर 3 पे एफिड्रीन 5 मिलीग्राम, अमोनियम क्लोराइड 76.66 मिलीग्राम, पोटाशियम गोयाको सल्फोनेट 125 मिलीग्राम, टर्पिन हाइड्रेट 6.66 मिलीग्राम इसमें शामिल है। दोस्तों, अब मैं इसके इस्तेमालात के मतलब बताता हूँ कि ये किन लोगों में इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके फ़वाइद क्या हैं। तो आपको बताते हैं कि ये गले की खराश, आम सर्दी, एलर्जी कंडीशन, आँखों से ज़ुकाम की वजह से पानी बहना, सीने की जकड़न, सांस लेने में मुश्किलात हों, नाक की अंदरूनी सोजन हो, एस्थमा हो, हलक में खुजली महसूस हो तो या जिल्द की हो और वक़्त के साथ साथ बदलते मौसम में बुखार में भी इसका इस्तेमाल नहायत मुफीद है। दोस्तों, अब मैं इसके कंट्रा इंडिकेशन यानी कि जिन लोगों में इस्तेमाल नहीं कराना चाहिए उनसे मुतल्लक बात करता हूँ। 3 साल से कम उम्र बच्चों को ये सिरप नहीं देना चाहिए और दिल की बीमारी में मुब्तला अफराद को भी ये मेडिसिन नहीं यूज़ करानी चाहिए और जिन मरीज़ों में प्रोस्टेट ग्लैंड्स का प्रॉब्लम हो तो उन्हें भी नहीं यूज़ कराया जाता और वो लोग जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन से एलर्जिक होते हैं उनको भी ये सिरप यूज़ नहीं कराते। या पेशाब में दिक्कत होती हो जिन पेशेंट को, तो फिर आप उनको इसे यूज़ नहीं करा सकते। जिगर और गुर्दे की बीमारी में भी मुब्तला अफराद अपने मुआलिज के मशवरे से ही इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं इसके मुमकिन साइड इफ़ेक्ट्स पर बात करता हूँ कि इसके इस्तेमाल से कुछ क्या मुमकिन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो ये ब्लड प्रेशर का कम हो जाना, गुनूदगी, चक्कर आना, सर दर्द, इसके मुमकिन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इसलिए गाड़ी चलाने से या भारी मशीनरी चलाने वाले इन अमूर की अंजाम दही से कबल हिस्टामोल डी सिरप इस्तेमाल न करें। और हाँ व्यूअर्स, मुमकिन हो तो कफ सिरप इस वक्त यूज़ किया करें जब आप कुछ वक्त के लिए आराम करना चाहते हों या आप फ़ारग औकात में इसका इस्तेमाल करें।
تاکہ کام وغیرہ کرنے یا ڈرائیو کرنے کے دوران آپ کو غنودگی نہ ہو اور آپ کو اس کی پریشانی نہ اٹھانا پڑے۔ اور اب میں آپ کو اس کی مقدار خوراک کے بارے میں بتاتا ہوں۔ یہ 4 سے 12 سال کی عمر کے بچوں کو آدھی چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ دے سکتے ہیں۔ 12 سال سے اوپر جو افراد ہوں ان کو 1 چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ آپ استعمال کرا سکتے ہیں، یا جیسے آپ کا ڈاکٹر آپ کو سیرپ کی ڈوز ایڈوائز کرتا ہے اسی حساب سے آپ ڈوز لے سکتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر آپ کے مزاج کے مطابق آپ کو سیرپ کی مقدار تجویز کرتا ہے۔ یا اگر آپ کو کاف سیرپ کے ساتھ یا کوئی پرابلم ہوتی ہے تو کھانسی کے علاوہ اور کسی مرض کا پرابلم ہو تو وہ سیرپ کے ساتھ کسی دوسری میڈیسن کا کمبینیشن بنا کر آپ کو بہتر طور پر ٹریٹ کر سکتا ہے۔ ویورز، امید کرتا ہوں کہ ہسٹامول ڈی سے متعلق میڈیسن جو ویڈیو آپ کو میں نے یہ بنائی ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آئندہ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔